हरियाणा के पानीपत स्थित एक फार्म हाउस के कथित तौर पर रॉटविलर नस्ल के कुत्ते ने एक शख्स को मार डाला। बताया जा रहा है कि युवक को मारने के बाद वह उसे खा रहा था। खूंखार नस्ल का यह कुत्ता होने की वजह से उसे लाश के पास हटाने के लिए पुलिस के भी पसीने छूट रहे थे। खबर के मुताबिक घटना पानीपत के कुल्हेड़ी गांव की है। पानीपत से ब्यूरो रिपोर्ट और न्यूज डेस्क से मेजर अली, जीवे पंजाब के लिए।